ये देखो क्या बोल के दिया लोग ने ऐसे ही अभी रख दिए हैं, बोले ऐसे ही रखने का, बोलने के बावजूद में उल्टा मशीन रखे हैं ये लोग। और ये भाई साहब बोलते हैं रीज़न बताओ। ठीक है, मैं बोला सीधा रखने का है तो नहीं, सीधा नहीं रखे, उल्टा ही रखे हैं। और ठीक है, ओके। और रखते इधर और ये सब